दोस्तों, आप भी जानकर चौंक जाओगे कि अंबानी परिवार का कुत्ता भी करोड़पति है। जी हाँ दोस्तों, अनंत आकाश और नीता अंबानी समेत परिवार के लोग रोल्स रॉयस, लैम्बोर्गिनी, फेरारी समेत कई लग्जरी कारों में घूमते हैं। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अंबानी परिवार का पालतू कुत्ता भी लग्जरी कार में घूमता है। ये कुत्ता मर्सिडीज जी वेगन ऑन करता है। सुन के अजीब लग रहा होगा, लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये कोई आम कुत्ता तो है नहीं। इसका नाम हैप्पी है, जो कि अंबानी परिवार का लाडला बताया जाता है। अगर आपको याद हो तो अनंत राधिका की शादी की अंगूठी भी हैप्पी ने ही लेकर आया था, और अनंत राधिका की शादी में हैप्पी ने जो कपड़े पहने थे उसकी कीमत 1 करोड़ रुपए थी। बात करें गाड़ियों की तो हैप्पी के पास जी वेगन से पहले टोयोटा बेलफायर और फॉर्च्यूनर भी रह चुकी है। वैसे आपके पास कौन सी गाड़ी है दोस्तों?